फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, मिसेस कोहली की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बना रहे हैं माँ छोलियों की दाल, जो खाने में बहुत टेस्टी होती है और लंगर में भी हमें यही दाल मिलती है। तो आइए आज देखते हैं घर पर हम लंगर वाली दाल किस तरह से बना सकते हैं। लंगर वाली दाल बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। ये देखिए, ये मैंने माँ दली दाल ली है। माँ की जो छिलके वाली दाल होती है वो मैंने दाल ली है। 1 बाउल के करीब मैंने ये दाल ली है। और ये मैंने आधा बाउल चने की दाल यानी कि छोलियाँ की दाल ली है। इन दोनों दालों को हम मिक्स करके दाल बनाएंगे। इनको मैंने अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है। और ये मैंने 1 चम्मच के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है और 2 हरी मिर्च मैंने काट कर ली हैं। और ये हम देसी घी में बनाएंगे दाल। और 1 प्याज मैंने रफली चॉप कर लिया है और 1 ही मैंने टमाटर चॉप किया है। और हींग की भी हमें ज़रूरत पड़ेगी इसमें। और ये मैंने कुछ मसाले लिए हैं, सिर्फ ये 4-5 मसाले ही हमें इस दाल के लिए इस्तेमाल करने हैं। और इन मसालों में मैंने 1 चम्मच के करीब नमक लिया है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच ही लाल मिर्च का पाउडर, 1 चम्मच सूखा धनिया का पाउडर और आधा चम्मच गरम मसाला। अब मैं सबसे पहले इन दोनों दालों को एक बाउल में निकाल लूँगी और उन्हें अच्छी तरह से हम धो लेंगे। तो मैं एक बाउल में इनको ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। चने की दाल की क्वांटिटी हमने थोड़ी कम ली है क्योंकि ये कम ही इसमें यूज़ होती है। और ये माँ की दाल जो है छिलके वाली, ये इसमें ज़्यादा लगती है। तो अब हम इसे अच्छी तरह से धो लेते हैं। ये देखिए, मैंने इसे अच्छी तरह से 4-5 पानी में धो लिया है। इसमें काफ़ी बार इसे धोना पड़ता है क्योंकि ये बहुत गंदी दाल होती है। तो अब ये बिल्कुल साफ़ पानी है। अब हम सीधा इसको कुकर में ट्रांसफ़र कर देंगे क्योंकि मैंने ये साफ़ पानी इसमें ले लिया है। और हम इसे कुकर में बनाएंगे। इसे मैंने पहले नहीं भिगोया है, ना ही मैंने, ये देखिए मैंने इसमें इसको पानी और डाल दिया, यानी कि जितनी हम दाल लेंगे उसके 4 गुना हमने इसका पानी का इस्तेमाल करना है। अब मैं इसमें टमाटर डाल रही हूँ क्योंकि मैं ये सब चीज़ें इसमें डालकर बनाऊँगी। इसको अलग से मैं तड़का नहीं लगा रही हूँ। जिस तरह से गुरुद्वारे में दाल बनती है, लंगर वाली दाल बनती है, सेम वैसे ही मैं इसको बना रही हूँ। लहसुन अदरक का पेस्ट भी मैंने इसमें डाल दिया है, हरी मिर्च भी मैं इसमें डाल रही हूँ। और ये मैंने हींग ली है थोड़ी सी, चुटकी भर, वो भी मैंने इसमें डाल दी है। और ये देसी घी, 1 चम्मच के करीब मैंने देसी घी लिया है। अगर आप थोड़ा ज़्यादा डालना चाहते हो तो आप थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हो। और ये सभी मसाले मैं इसमें एक साथ ही डाल दूँगी। पानी इस तरह है कि पानी अगर हमें थोड़ा कम लगेगा तो हम बाद में थोड़ा गर्म करके पानी इसमें और मिक्स कर सकते हैं। वैसे ये सफिशिएंट है पानी, 4 गुना। अब हम इसको अच्छी तरह से मिला देंगे और इसे 1 विसल आने तक हम इसे बनाएंगे। अभी मैंने भुना हुआ जीरा मैंने आपको नहीं दिखाया है। भुना हुआ जीरा भी मैं इसमें आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा इसमें डाल रही हूँ। और इसे अब अच्छी तरह से हमने मिक्स कर दिया है। अब हम इसे 1 विसल आने तक अच्छी तरह से पकाएंगे और लो फ्लेम पर फिर 10 से 12 मिनट तक हम इसे पकने देंगे। ये देखिए, 1 विसल इस पर आ गई है। लो फ्लेम मैंने इसकी लो कर दी है और 10 से 12 मिनट तक इसे हम लो फ्लेम पर पकने देंगे अच्छी तरह से। ये देखिए, 10 से 12 मिनट हो चुके हैं। अब इसकी स्टीम बिल्कुल निकल चुकी है कुकर की। अब हम इसे खोल कर देख लेते हैं और एक बार चला कर देख लेते हैं। दाल हमारी अच्छी तरह से कुक हो चुकी है, बिल्कुल तैयार है दाल हमारी। ये देखिए, पानी भी इसमें बिल्कुल पूरा था, बिल्कुल अच्छी गाढ़ी दाल बन चुकी है। अब हम इसमें हरा धनिया भी डाल देंगे। ये देखिए, इसे भी एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। दाल बिल्कुल इसी तरह से अच्छी तरह से कुक होनी चाहिए। देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से घुल गई है दाल इसमें।
इसी तरह से हमें गुरुद्वारे में लंगर वाली दाल मिलती है और इसी तरह से वहाँ पर भी बनती है। सब कुछ उसमें ये बॉईल करते समय ही डाल देते हैं। मैं इसे बॉईल में डाल दूँगी। ये देखिए दाल हमारी बिल्कुल तैयार है और ऊपर से गार्निश के लिए मैं इसमें हरा धनिया डाल रही हूँ और झटपट से तैयार हो जाती है दाल। अब इसमें थोड़ा सा 1 चम्मच देसी घी ऊपर से डाल देंगे और लीजिए तैयार है आपके लिए माँ छोलियों की दाल। आप भी इस तरह से घर पर आराम से बना सकते हैं और इतनी टेस्टी दाल फ्रेंड्स ये बनती है। आप इसे चपाती के साथ, चावल के साथ, नान के साथ, तंदूर की रोटी के साथ, किसी के भी साथ आराम से खा सकते हैं। ये देखिए इसका टेक्सचर देखिए कितना अच्छी तरह से दाल कुक हुई है और बिल्कुल अच्छी तरह से पकी हुई दाल है। ये देखिए खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है ये दाल। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल का बटन भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंच सके। फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।